So this is our LG K10. We are repairing this and start. So this is our hot gun machine और हीटर है 400 पे और एयर है 2 पे और ये हमारी रही USB पोर्ट CC और ये हमारी ख़राब वाली, इससे वोल्टेज नहीं पकड़ रहा था इसलिए हम ये चेंज कर रहे हैं। तो लेट्स गो। ये है हमारा सोल्डरिंग पेस्ट, सोल्डरिंग डिसोल्डरिंग, इससे हम अपना USB केबल मतलब पोर्ट निकालने वाले हैं। पूरी तरह फैला के लगाओ ताकि वो आसानी से निकल जाए हॉट गन से। और हमारा हॉट गन चालू है और आप देख सकते हो हॉट गन में से कुछ तो भी लाल लाल गर्म हवा है, इससे आराम से निकल जाएगा। और ये हमारा अच्छी तरह से निकल गया है CC, ओल्ड CC आप देख सकते थे। मैं थोड़ा सा लाऊं ओल्ड CC। देखो किस तरह से भुनी गई है हॉट गन से। ठीक है, नाउ अहेड, अभी ये नई CC। अभी हमको मिल तो गया एक चार्जिंग कनेक्टर, बट प्रॉब्लम आ गई थी कि उसको 7 पिन थे और हमारे इसको 4 थे। अभी हम लोग 7 पिन वाला चार्जिंग कनेक्टर लेके आए हैं, अभी इस पर ट्राई कर रहे हैं।